हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सुफियान है, मैं हुसूर में रहता हूँ। आज से हमें करने जा रही सो बेकरी चैलेंज 50 days 50 बेकरी स्नैक्स। मैं आई सो यसन के केक शॉप को। हमारा फर्स्ट चैलेंज यहाँ शुरू होता सो। हेलो गाइस, अंदर जाके दिखाता हूँ क्या क्या है कर को। यहाँ केक्स स्वीट्स है। हमारा पार्सल आगा, अब हम घर को जाएंगे। हमें जाकर आगे और बेकरी को तीसरा हमें क्या ले लगा के और फर्स्ट चैलेंज को दिखाते चले। तो मैं ले लगा को गेस करो हमें क्या ले लगा घर को उनकी। चलो मैं आज क्या ले लगा को इनकी वो अनबॉक्स करके देखते। मैं ले लगा को सो चॉकलेट डोनट कैसा है अच्छा है, नरम भी चॉकलेटी। और इस बार क्या ले लगा कोई क्यों ओपन कर दो। मैं ले लगा इसको ओपन करके दिखाती हूँ। मैं ले लगा ऐसे छम छम डोनट। मैं ले लगा छम छम आपको मैं टेस्ट करके दिखाती हूँ। चलो अब क्या बोलना सर? अच्छा यम्मी यम्मी है। मैं जाकर डेली मिल्क ले आता हूँ समय फेवरेट। ओपन करके खाई बा। ओके गाइस, आज का चैलेंज खत्म कर रही हूँ। हमारे वीडियोस को देखने को लाइक और सब्सक्राइब करो।